नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है हमारे चैनल में। आज मैं आप यहाँ पर एक जो वीडियो लेकर आया हूँ, इसमें आप लोगों के लिए कुछ खास बातें हैं। आज हम बात करते हैं खांसी के ऊपर। जैसे कुछ सर्दियों के दिनों में आपने देखा होगा कि खांसी की बहुत समस्या होती है। आदमी अनेक प्रकार की आयुर्वेदिक, अंग्रेजी दवाइयाँ और कई नुस्खे करता है, लेकिन खांसी फिर भी ठीक नहीं होती। अब मैं आपको एक साधारण सा नुस्खा बताता हूँ। निश्चित रूप से खांसी जड़ से समाप्त हो जाएगी। आपने करना क्या है, आपने गर्म दूध लेना है। गर्म दूध के बीच में अगर कच्ची हल्दी मिल जाती है तो उसे पीस कर डाल दें, और अगर कच्ची हल्दी उपलब्ध ना हो तो देसी हल्दी पिसी हुई ले आएं, और एक गिलास दूध में 1 चम्मच हल्दी मिलाकर उसे लगातार 3 दिन पीने तक, सुबह दोपहर शाम 3 दिन तक पीने तक आपकी खांसी जड़ से ठीक हो जाएगी। गारंटी के साथ लिख के दे रहा हूँ कि आपकी खांसी जड़ से ठीक हो जाएगी। आपने और कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ आपने एक परहेज करना है। जब तक आपकी खांसी पूर्ण रूप से ठीक ना हो जाए, आपने ठंडा पानी बिल्कुल नहीं पीना है। आपने पानी हमेशा उबाल कर ही पीना है, और पानी इतना ठंडा होना चाहिए कि जिसे हम आराम से पी लें। इससे अधिक ठंडा पानी पीने पे आपको खांसी में ज़्यादा लाभ नहीं मिलेगा। इसलिए आपसे मेरा निवेदन है कि आप ये नुस्खा करते हुए ठंडा पानी बिल्कुल ना पिएं। ये आपके लिए बहुत खतरनाक है। ठंडे पानी से और भी कई बीमारियां पैदा होती हैं, जैसे पेट में कब्ज। ठंडा पानी ज़्यादा पीने से पेट में कब्ज हो जाता है। इसलिए मैं तो आपको राय दूंगा कि सर्दी के दिनों में तो ठंडा पानी बिल्कुल मत पिएं। इसके साथ आज आपसे विदा लेते हैं। नमस्कार, सत श्री अकाल, जय माता दी, जय श्री राम, सलाम, आदाब।